ओ नो, यहाँ पर तो बहुत ज्यादा ट्रैफिक लगा है। चलो एक काम करता हूँ, टॉमी के पास कॉल करता हूँ। अरे यार फोन की रिंगटोन बज रही है, देखता हूँ किसका कॉल है। अरे ये तो पापा की कॉल है। हाँ पापा बोलो। टॉमी बेटा, मैं बहुत ज्यादा ट्रैफिक में फंसा हूँ, तू जाके चिंटू को स्कूल से ले आ। ठीक है पापा, मैं अभी जाता हूँ और चिंटू को स्कूल से लेकर आता हूँ। अब जल्दी से अपनी गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, चिंटू वहाँ पर मेरा वेट कर रहा होगा। चिंटू बेटा टेंशन मत लो, तुम्हें लेने तुम्हारे पापा या तुम्हारी मम्मी आ ही रही होगी। लगता है स्कूल की छुट्टी तो हो गई, वो रहा चिंटू भी। अरे मैम वो देखो, आज मुझे लेने मेरा दोस्त आया है। चिंटू जल्दी आओ और आकर गाड़ी में बैठो। बाय बाय बेटा, आराम से जाना और कल को संडे है, स्कूल मत आना। बाय मैम। चिंटू अब मैं चलता हूँ, ट्रैक्टर को पीछे से पकड़ ले। मम्मी मैं घर आ गया। अगर आपको चिंटू की और मेरी दोस्ती पसंद आई हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करके जाना।